बाबा जी ओम। ओम ओम। बाबा जी मैं पानीपत कल्याण से बोल रहा हूँ। जी बोलिए। बाबा जी मेरे को है ना, मेरे को खांसी और जुकाम की प्रॉब्लम है बाबा जी। अच्छा, तो उसके लिए बाबा जी आप मैं आपसे थोड़ा सा पूछ रहा था। चलो आपको पूरा इलाज बताता हूँ। खांसी में सबसे पहले तो ये होता है कि हाँ हमारे जी बाबा जी। फेफड़े, रेस्पिरेटरी सिस्टम थोड़ा कमजोर हो जाता है। तो हाँ जी आप बाबा जी। प्राणायाम आराम आराम से कीजिए, ऐसे धीरे धीरे, और आराम आराम से। सुनिए, बहुत जोर से नहीं करना, ऐसे नहीं करना, इतने से तो आपका दम उखड़ जाएगा। आराम आराम से भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, ये 3 प्राणायाम बहुत जरूरी है आपके लिए। दूध में हल्दी और शिलाजीत दूध में हल्दी उबालो और शिलाजीत की 2 बूंद डाल लेना। ये शिलाजीत अमृत है आपके लिए। च्यवनप्राश ले लेना 1 चम्मच। और एक बाबा जी मेरे पैर का ना घुटने का ग्रीस खत्म हो रहा है, घुटने का ग्रीस खत्म हो गया। हाँ गुरु जी। ठीक है, वो ग्रीस भी आ जाएगा दोबारा से। दूध पिया करो उसमें हल्दी डाल करके, और साथ में अभी जो आपको मैं आपके सर्दी जुकाम कफ एलर्जी के लिए बता रहा हूँ, वो आपके घुटने के दर्द को, आपकी हड्डियों को भी मजबूत बना देगा। वो गिलोय घनवटी है। गिलोय घनवटी 2-2 गोली सुबह शाम खाना, जोड़ों का दर्द भी दूर हो जाएगा, आपकी सर्दी, कफ, नजला, जुकाम ये भी ठीक हो जाएगा। ज्यादा खांसी होती है तो श्वासारी ये 2-2 चम्मच पी लेना, और कंठामृत चूसने की दवाई मुंह में डाल के, रात को भी खांसी आती है तो रात को भी नहीं आएगी। अद्भुत चीजें हैं ये। 100% आपका कफ का रोग खत्म हो जाएगा। इतना जबरदस्त इसका लाभ होता है।